दोस्तों ये मैंने तोरी लगा रखी है। मैंने तोरी दो तरह की लगा रखी है, एक ये प्लेन वाली और एक धारीदार वाली है। ये धारीदार वाली तो मैंने 6 पौधे लगा रखे हैं अपने ग्रो बैग में छत पर। तो आप देख सकते हैं कितनी अच्छी इसमें फ्रूटिंग हो रही है। और अब आपके सामने है, ये कम से कम मैं जब इसमें काउंट कर रहा हूँ, इसमें 12 से 13 तोरी इस टाइप की है जो बिल्कुल अब हार्वेस्ट के लिए लगभग 8-10 दिन के अंदर रेडी हो जाएगी। तो हमारी ये हार्वेस्टिंग रेडी है और हमारी सब्ज़ी बिल्कुल तैयार है। ये मैंने 60 दिन पहले लगाई थी। अब हमारी इस पर हार्वेस्टिंग चल रही है और फ्रूटिंग बहुत बढ़िया से इस पर चल रही है। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तोरी हमें लगी हुई है।